बच्चों की इम्यूनिटी वीक होने पर कोल्ड और कफ का रिस्क बढ़ जाता है और मैनेज करना कभी कभी स्ट्रेसफुल हो जाता है। तब बहुत रिसर्च के बाद मुझे मिला बेबी ऑर्गेनो कोल्ड एंड कफ गमीज। इसमें यष्टि मधु, जिंजर और हनी जैसे आयुर्वेदिक हर्ब्स है जो कंजेशन और ड्राई कफ में रिलीफ देते हैं और रेस्पिरेटरी हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। इसमें जिलेटिन या आर्टिफिशियल फ्लेवर्स नहीं है। नेचुरली स्वीट टेस्ट के साथ ये गमीज मायरा की फेवरेट ट्रीट बन गई है। पेरेंट्स, अगर आप चाहते हैं कि बच्चों का इम्यूनिटी और कोल्ड एंड कफ केयर दोनों इजी और टेस्टी हो तो ये गमीज ज़रूर ट्राई करें। थैंक यू सो मच।